खुशियों के ये पल आज है और है कल, हम इस पल को जी ले, कुछ खा पी ले। Pizza Point, Kangor. for delicious moments. बुधवार को अचानक तेज हवा के साथ आए अंधड़ ने शहरवासियों को गर्मी से थोड़ी सी राहत दी। दिन ढलते हुए अचानक बदले मौसम के कारण धूल भरी अंधड़ आई, जिससे लोगों को परेशानी का सामना भी करना पड़ा। धूल भरी आंधी के कारण शहर के अधिकांश क्षेत्रों में बिजली गुल हो गई। सड़कों के किनारे लगे कई होर्डिंग्स और बैनर धराशायी हो गए। कुछ जगह पेड़ों की बड़ी डालियां टूटकर गिरने के भी समाचार हैं। आंधी के तुरंत बाद मौसम में हुए बदलाव से तापमान में हुई गिरावट से लोगों ने हल्की सी राहत महसूस की और मौसम में भी हल्का बदलाव महसूस किया गया। स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के लिए यूट्यूब पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें। साथ ही शहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। यह न्यूज आपको कैसी लगी, इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमूल्य सुझाव दीजिए और इस वीडियो को लाइक व शेयर करें।